Hi guys, हाय गाइस। वेलकम टू हार्दिक टॉय फैमिली। हार्दिक आपके लिए फिर से न्यू टॉय लेके आया है। ये देखिए, छोटी छोटी सी गाड़ियां हैं, ब्लू 6 गाड़ियाँ। गाड़ियां हैं। पूरा पैक है इनका। ये कौन गाड़ियाँ? ये देखिए, अभी हार्दिक इनको अनबॉक्स करेगा। ओपन करो हार्दिक। ओ, ओ, ओके। ये देखिए गाइस, ये 6 गाड़ियां हैं। ब्लू, रेड, ग्रीन, वाइट। ये देखिए, येलो, ऑरेंज, ग्रीन, ये सारी गाड़ियाँ हैं। हार्दिक इन्हें अभी आपको चलाकर दिखाएगा। छोटी छोटी सी ये देखिए, ये ऐसी है। ट्रक है। ये ट्रक है। ये बस ये है। बस है। ये पुलिस वाली है। ये टैक्सी है। ये रेड कलर की है। देखिए, सुपर पीओ लिखा हुआ है इस पे। और ये कार है, लवली कार। अब हार्दिक इन्हें चलाकर दिखाएगा। हार्दिक, उधर चला के दिखाओ। ये देखिए, ये देखिए, सभी गाड़ियों को ऐसे हम पीछे करेंगे और ये ऐसे आगे जाएंगे। चलाओ, उसी। यही चलाओ। ये देखिए, ये देखिए, अब ये चलाओ। देखिए, अब ये चलाओ। गाइस, आपको हमारा ये टॉय कैसा लगा? अगर आपको पसंद आता है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।